गाइस, आज की इस वीडियो में हम ट्राई करने वाले हैं बीटरूट कांजी। इसके लिए हमें चाहिए फाइनली चॉप्ड बीटरूट, नमक, काली मिर्च, पिसी हुई लाल मिर्च, पिसी हुई राई, हींग और साथ में काला नमक। इसके बाद हमें एक ग्लास जार में पानी के साथ इन सब चीजों को मिक्स कर लेना है और 2-3 दिन तक धूप में रख लेना है और आपकी कांजी हो जाएगी तैयार। ड्रेसिंग के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ सेल, आप चाहे तो कुछ और भी डाल सकते हैं। और हो गए आपके कांजी शॉट्स तैयार। एंजॉय।